सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म दाना मूव कला नॉर्थ नॉर्थ वेस्टवर्ड तार स्पीड रही 12 किलोमीटर पर आवर आउ वर्तमान सी पारादीप ठारू वर्तमान सी धामरा ठारू 15 किलोमीटर नॉर्थ रे रही आउ हाबेली खट्टी कैंप ठारू 30 किलोमीटर नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट रे अच्छी एबे लैंडफॉल प्रोसेस कंटिन्यू चली तार पछ सेक्टरटा एबे भितर को पशुची आउ एबे लैंडफॉल प्रोसेस पुणी गोटे रु 2 घंटा भितर कंप्लीट होबार संभावना रही। वर्षार डिटेल फिगर एपर्यंत आसीनी जी फिगर मो पाखे अच्छी जमती कि चांदबाल रे सबसे सबुठु बेसी रेनफॉल होती 131.6 मिलीमीटर आउ बालासोर रे होती 42.8 मिलीमीटर डिटेल ऑब्जर्वेशन आसी जीवो 9:30 तक 9:30 पर हमें डिटेल ऑब्जर्वेशन एबे जो सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म रही सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म रे पवन र बेग थाए 100 रु 100 किलोमीटर पर आवर वर्तमान किंतु मो पाखे कंप्लीट ऑब्जर्वेशन नाही कंप्लीट ऑब्जर्वेशन आसिले मु कहबी किंतु चांदबाल रे रिकॉर्ड करा जायछि 82 किलोमीटर पर आवर। तो ये कितना बजे प्रोसेस करना आउ गोटे कि 2 घंटा भीतर प्रोसेस तापर मैडम कोन हबो तापरे अवपात रे परिणत तापरे साइक्लोनिक स्टॉर्म रे परिणत हबो दुर्बल होई के तापर धीरे धीरे फर्दर दुर्बल होई के अवपात रे परिणत हबो। काली किंगु जिनेर वर्षा अछि काली पाई भी वर्षा दिया जायछि रेड अलर्ट दिया जायछि अनुगुल केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा जाजपुर भद्रक ढेंकानाल एवं पुरी जिला को रेड अलर्ट करा जायछि आउ ऑरेंज अलर्ट करा जायछि केउंझर मयूरभंज बालेश्वर नयागढ़ बौद्ध सोनपुर जिला को मोस्टली काली मतलब आमर काली नहीं आज आगामी 24 घंटा पाई कि प्रबल अति प्रबल वर्षा किसी स्थान रे हेबार संभावना रही सहित गाँ जगार अत्यंत प्रबल वर्षा भी भुवनेश्वर रे आज जदि देखिबा आज भी वर्षा रहिबार संभावना रही हल्का मध्यम धरण वर्षा तो रहिबो किंतु प्रबल रु अति प्रबल वर्षा भी रही पारे भुवनेश्वर अनुगुल केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा जाजपुर भद्रक ढेंकानाल पुरी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा रही पारे किछि स्थान रे आउ कांबा जगह रे अत्यंत प्रबल वर्षा भी हो पारे आउ सेति पई कि रेड वार्निंग दिया जायछि आउ ऑरेंज वार्निंग भी किछि जिला को दिया जायछि। सब समुद्र शांत तो अच्छी कारण संपूर्ण साइक्लोन टी भितर पशि नहीं आ समुद्र आज अशांत रहिबो मोस्टली आउ काली आड़ को सिचुएशन ठीक है। मत्स्यजीवी मानक पई आज तो वार्निंग रही काली भी आमर कोस्ट पई की रही आमर जो ओडिशा कोस्ट पई काली के अछि काली पर मत्स्यजीवी क्षयक्षति अभी मो पाखे किसी ऑब्जर्वेशन नहीं आसिले मु आपन पारादीप अंचल रे एबे स्थिति केमिति अछि। हाँ राधेश साहब आम कहीपर बर्तमान बात्या लैंडफॉल करिछि कारण आम जो कही राति तमाम आम बर्तमान देखी आम दर्शक मानक केमूरी भाव में ग्राउंड जीरो आम सब रिपोर्टिंग करूँ जो पारादीप स्थिति कथा जो आम रिपोर्टिंग करूँ आम देखीलु प्रत्येक बुलेटिन आम देखीलु जितेबाला स्थलभाग आड़क बात्या आस्ते आस्ते अग्रसर होता से वर्षार परिमाण एवं पवनर परिमाण निश्चिंत रूप से बढ़ी बढ़ी चली तेज बर्तमान जहाँ देखा बर्तमान पवन ना कि जो वर्षा कथा वर्षा
नहीं टिके झिपझिप खाली मात्र वर्षा रही कि पवन पूरा स्थिर पड़ जाइए तेणु आम जिते आशा करुले जो भाव में पवनर बेग अत्याधिक अत्याधिक गछ गुड़िक भांग एवं कच्चा घर गुड़िक नष्ट हम आम जहाँ गोटे बुलिकी देखी आसीलु जे कि बर्तमान पर्यंत सेमती कौन दृश्य आम आखि आगे आसी हुए तो परवर्त मुहूर्त में कौन कॉलोनी अंचल कि कौन अन्य स्थान मान गछ पड़े जहाँ दृश्य पछक आसो कि आम जहाँ मेन रास्ता देखी जो पटे देखिए कटक पारादीप रास्ता कथा कहु कि चंडीखोल पारादीप रास्तार कथा कहु आम बस स्टाण कथा कहु ये सब स्थान में साधारणतः जो बात्या हुए से आम देखी था गछ गुड़िक पड़ रास्ता अवरोध होता है और यातायात मत बाधाविघ्न घटी थाए कि एवं जहाँ देखीचु बर्तमान से किसी दृश्य पर्यंत आमको देखा जाए नहीं तो अनुमान कर जो बहु भाव में आप आकलन करुले कि जो 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगर जो पारादीप उपकूल दे अतिक्रांत कर पवनर बेग रहा से समयटा ही जो 3टा राति और 4टा राति भितर जो पवन बेग रही 50 ରୁ 60 किलोमीटर ऊर्ध्व से पवन रही वर्षार परिमाण रही तेज जो वर्षा भी आकलन कर पवनर बेग बढ़िले वर्षार बेग बढ़ वर्षा अधिका हम सफल मुकाबला करा जाय पारिछि पूर्व प्रस्तुति वर्तमान एठी मध्य सफल भाव में रूपायन होइछि अनेक क्षेत्र में आम जो आशंका करुले जे केउठी जदि वर्षा हुए पानी जमे ताहले केउठी मध्य एभଳି किछि सूचना मिले लोक मानकु सुरक्षित स्थान को स्थानांतर करबा चैलेंज थिला से क्षेत्र में प्रशासन प्रस्तुति आपण देखिथिले विभिन्न आश्रयस्थली रे वर्तमान लोकों को रखी रंधा खाद्य दोई वर्तमान ए समय को पार करबा अत्यंत कठिन थिला वर्तमान सहार आमे शेष पर्यायर आसी पहुंचुचे एबे हाँ हाँ निश्चित रूप राधेश्याम मुझे देखा चाहिए बर्तमान जो भाव में पाग बर्तमान सुखीरा रही बर्तमान जो भाई टिके टिके झिझि वर्षा रोचे आप जो कथा कहते जो भाव में वर्षा जब अत्याधिक मात्रा होता निश्चित रूप से जलर जो देखा लगिन देखा जाता कि से सब बर्तमान देखा जाए नहीं प्रशासन जो पदक्षेप नहीं बस्ती अंचल मानक प्रायतः लोक मानक सब स्थानांतर कर कारण वर्षार परिमाण अधिक हम बोली जहाँ आमको सूचना मिलूला तेणु वर्षार परिमाण अधिक रही निश्चिंत पानी बर्तमान ब्लकिंग होता है लोक मान घरे पानी पसंद लोक मैंने अनेक समस्यार सम्मुखीन होता तेणु से जो प्रशासनिक अधिकारी मान जो प्रारंभिक प्रस्तुति आरंभ करते लोक मान जो स्थानांतर आरंभ करते निश्चित रूप से सफलता पाई कहीपर गोटे आश्वस्ति लाभ कर लोक मैंने जे कि वर्षार परिमाण एत ना पवनर बेग आम भी आम चिंता करुले पवन बेग जो था लैंडफॉल समय 110 100 ରୁ 120 भितर रही पारादीप से पवन बेग अत्याधिक मात्रा देखा था निश्चित रूप से कच्चा घर गुड़िक भांगी था चाल छपर उड़े नहीं था लोक मैंने बहुत हैरान सम्मुखीन होते हैं बर्तमान आम जहाँ देखी किसी समय आगु जो लोक मैंने कल राति आसी बात्या आश्रयस्थल में आश्रय नहीं से धीरे धीरे निज घर को बर्तमान प्रत्यावर्तन करेतु सका गला बर्तमान फसरा फाटिगला तेणु लोक मैंने बर्तमान चाहूँगी आम आम घर को जीवु और देखू आम जिनपतर कि जो घर गुड़िक अच्छी ठीक अच्छी नहीं बर्तमान आम देखी कि बात्या आश्रयस्थल किसी लोक मैंने जाते तेणु आम अनुमान करवा प्रशासनिक जो प्रारंभिक प्रस्तुति आरंभ करता निश्चित रूप से सफल होती लोक मैंने जो सुरक्षित भाव में आसिक बात्या आश्रयस्थल रही खाइबा बर्तमान आम हरिचंद्र जो चित्र आम देखुचु बर्तमान आप जो चित्र देखुं तेरे पाग धीरे धीरे क्लीयर अच्छी स्पष्ट भाव में आम देखिपुचु जे पारादीप रे बर्तमान ये सकाळर दृश्य भोर भोर जो दृश्य रही पाग संपूर्ण भाव में स्पष्ट रोचे एवं वर्षार प्रकोप धीरे धीरे कमी कहीपर जे बर्तमान प्रभाव कमी जगतसिंहपुर जिले में पारादीप अंचल में।